मिला ना प्यार जिसे मा का उम्र भर उसको हर एक चेहरे में बस मा दिखाई देती है रब पे हम पर करम नहीं होते, मा न होती तो हम नहीं होते मा से अच्छी मेरे भगवान की सूरत ही नहीं, मा है मौजूद तो मंदिर की ज़रूरत दास्ता से बली जंजीर नहीं होती है, जिगर से बढ़के कोई पीर नहीं होती है कोई भगवान हो रह्मान या सुल्तान कोई, मा से बढ़कर कोई तस्वीर नहीं होती प्यारे दोस्तों, नमस्कार, मैं हूँ डॉक्टर सुनील जोगी मेरी कविताओं को मिले आपके बेशुमार प्यार का बहुत बहुत आभार भगवान ने जब सोचा कि वो हर घर में नहीं रह सकता तो उसने मा बनाई और अपने प्रतिंधी के रूप में हर घर में भेज दी जरा सोचें कि मा हमारे जनम के समय क्या-क्या कश्ट उठाती है अपनी जान तक दाओं पर लगाती है कैसे कैसे हमें पाल पोस कर बढ़ा करती है और हम बड़े होकर मा बाप के साथ कैसा ब्योहार करते हैं उनकी सेवा करने से बच्चते हैं कई बार उन्हें ब्रधास्रम तक छोड़ा के मेरा निवेदन है कि यदि आपके माता-पिता जीवित है तो उनकी भरपूर सेवा करें उनके आशीस लेकर घर से बाहर निकलें और अगर देह रूप में विद्यवान नहीं है तो वर्ष में एक दिन उनकी स्मृतियों को समर्पित करें उन्हें याद करके अपनी सत्धान्जली दे आपका घर हमेशा सुख समृति से भरा रहेगा और आपके बच्चों में संसकार आएंगे मैं आपको माँ पर एक कहानी नमा कविता सुना तो अगर अच्छी लगे तो इसे सब को फॉर्वर्ड करें और मुझे अपनी प्तक्रिया मेरे मेल आईडी सुनीलजोगीकवी8gmail.com पर जरूर भेजें संपूर मात्रशक्ति को सादर प्रणाम सहित आपका सुनीलजोगी जब आप खुली तो अम्मा की गोदीता एद सहारा था उसका नन्हा सा आचल मुझको भूमंडल से प्यारा था उसके चेरे की जलक देख चेहरा फूलों सा खिलता था उसके आचल की एक पूंद से मुझको जीवन मिलता था हाथों से वालों को नोचा पैरों से खूब प्रहार किया फिर भी उसमा ने कुछ कारा हमको जी भर के प्यार किया मैं उसका राजा बेटा था वो आँख खतारा कहती थी मैं पनू पुढ़ाबे में उसका बस एक सहारा कहती थी उंगली को पकड़ चलाया था पढ़ने वित्या लए बेजा था मेरी नादानी को भी दिज अंतर में सदा सहे जा था मेरे सारे प्रिशनों का वो फोरच जवाब बच जाती थी मेरी राहों के काटे चुन वो खुद गुलाब बच जाती थी मैं बढ़ा हुआ तो भॉले जिसे एक रोग प्यार का ने आया जिस दिल में मागी मूरत थी वो रामकली को दे आया चादी की पती से भाप पना अपने रिस्तों में छूल गया अब करवा चौत मनाता हूं मागी ममता को भूल गया हम भूल गये उसकी ममता मेरे जीवन की थाती थी हम भूल गये अपना जीवन वो अमरित वाली चाती थी हम भूल गये वो खुद भूखी रह करके हमें खिलाती थी हमको सूभा बिस्तर दे कर खुद की लेने सोजाती थी हम भूल गए उसने ही होटों को भाशा सिखलाई थी मेरी नीदों के लिए रात भर उसने लोरी गाई थी हम भूल गए हर गलती पर उसने टाटा समझाया था बंचाओ उमुरी नजर से खालाटी का सदा लगाया था हम बड़े हुए तो नमतावाले सारे बंधन तोड़ाए बंगले में फुत्ते पाल लिए माँ को गता समझ पुड़ाए उसके सपनों का महल किराकर खंकर खंकर बीन लिए फुदगरजी में उसके सुवाग के आभू छंतक छीन लिए हम मा को घर के बटवारे की विलाशा तक ले आए उसको पावन मंदिर से गाली गी भाशा तक ले आए मा की ममता को देख मौत भी आगे से हट जाती है गर्मा अपमानित होती धर्ती की छाती पट जाती है घर को पूरा जीवन दे कर बेचारी मा क्या पाती है रूखा सूखा खा लेती है पानी पी कर सो जाती है जो मा जैसी देवी घर के मंदिर में नहीं रख सकते हैं वो लाखों खुन्य भले कर ले इंसान नहीं बन सकते हैं मा जिसको भी जल दे दे वो कौधा संतल बन जाता है मा के चरणों को छूकर पानी गंगा जल बन जाता है मा के आँ चलने युगों युगों से भगवानों को पाला है मा के चरणों में चन्नत है गिर जाघर और शिवाला है मा तभिरा की साखी जैसी मा तुलसी की चौपाई है मीरा बाई की पदावली खुश्रों की अमर रुबाई है मा आंगन की तुलसी जैसी पावन बरगद की छाया है मा वेतरी चाओं की गरिमा मा महा काव्य की काया है मा मान सरो अर्म मता का मा गो मुखी उचाई है मा परिवारों का संगम है मा रिस्तों की गहराई है मा हरी दूब है धर्ती की मा के सरवाली क्यारी है मा की उप मा के वल्मा है मा हर घर की फुलवारी है सातों सुर नर्तन करते जब कोई मा लोरी गाती है मा किस रोटी को छूलेती है वो प्रसान बन जाती है मा रस्ती है तो धर्दी का जर्रा जर्रा मुस्काता है देखो तो दूर छिपिज अंबर धर्दी को सीस जुताता है माना मेरे घर की दिवारों में चंदासी सूरत है पर मेरे मन के मंदिर में बस केवल मा की मूरत है मा सरस्वती लच्मी दुरगा अनुसुया मरियम सीता है मा बावनता मेरा मुचरित मानस है भगवत कीता है अम्मा तेरी हर बात मुझे वर्दान से मढ़कर लगती है ये मा तेरी सूरत मुझे भगवान से मढ़कर लगती है सारे पीरत के पुन्य जहां मैं उन चरणों में लेटा हूँ जिनके कोई संतान नहीं मैं उन माओं का बेटा हूँ हर घर में मा की पूजा हो, ऐसा संखल बोठाता हो मैं दुनिया की हर मा के चरणों में ये सी सुचाता हो